हाय दोस्तों, मेरा साथियों, हाईवे एग्जाम में जो जाने वाला ड्राइवर के लिए मोटर इंजन ड्राइवर सेकेंड क्लास फर्स्ट क्लास व इंजीनियर का एग्ज़ाम पे जो जाने वाला है पूरा इंडिया का जो मेरा साथी है जो ढूंढते रहते हैं जो क्वेश्चन कहाँ मिलेगा उसका आंसर क्या होगा, क्योंकि हम लोग तो वही करके आए हैं। हम लोग जो ही करके आए हैं तो हम लोग का जो तकलीफ़ था वो तकलीफ़ और मेरे साथियों को ना हो, इसके लिए मुझे जो नॉलेज है मैंने जो मर्केंटाइल मैरिन डिपार्टमेंट कलकत्ता से लेके मुंबई से लेके और जहाँ जहाँ एग्ज़ाम होता है उसके बाद जब सीफेयर ट्रस्ट हमने लिया, जब MMD में था, जब महाराष्ट्र मेरीटाइम बोर्ड का हाथ में था, तभी भी क्वेश्चन कलेक्शन किया मैंने। हर एक कैंडिडेट को पूछ के क्वेश्चन कलेक्शन किया और वो कलेक्शन का करके फिर उसके आंसर तैयार करके तो मैंने रखा है। और मेरा जो तजुर्बा है खुद का, जो 30-32 साल 35 ईयर जो सर्विस करने का जो तजुर्बा है, जो एक्सपीरियंस है, वो भी मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। तो आप लोग को मैं चाहता है, कभी भी मैं नहीं चाहता है कि हमारा एक भी आदमी फेल हो जाए, एक भी आदमी मेरा, एक भी मेरा साथियों, एक भी मेरा दोस्त, एक भी मेरा भाइयों नहीं फेल होना चाहिए। क्योंकि एक एग्ज़ाम देने के लिए बहुत तकलीफ निकालना पड़ता है, फॉर्म भरना पड़ता है, बाकी सब कुछ करस्पॉन्डेंस करने का बाद सर्विस भरने का बाद तभी वो एग्ज़ाम का लिए इसलिए होता है। तो प्लीज़ आप लोग मेरा जो वीडियो देखते रहना, सीफेयरर्स highwayexam.in मेरे चैनल में दादा चौधरी का स्वागत है आप लोगों को। मेरा वीडियो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके रखना। अगर सब्सक्राइब करके रखोगे तो जब जब मेरा वीडियो डालते रहेगा तब तक आप लोग को ये मिल जाएगा नोटिफिकेशन जल्दी से। प्लीज़ एक लाइक करके। लास्ट टाइम में मैं बैटरी के बारे में बताता, अभी तक खत्म नहीं हुआ। जो बैटरी का जो प्लेट है, वो प्लेट किससे बनता है? ऐसा लेड एसिड बैटरी, इसका नाम नहीं तो थोड़ा सा छुपा हुआ है, वो लेड एसिड बैटरी। ड्राई सेल बैटरी जो है वो टॉर्च का आता है, ड्राई सेल टॉर्च में बैटरी डालते हैं, ड्राई सेल बैटरी। और कोई बैटरी को एक एक बैटरी आता है, वो चार्जिंग करता है लेकिन उसमें पानी भी नहीं डालने का जरूरत नहीं है, सब डाला हुआ है। तो लिथियम आयन बैटरी रहता है। निकल आयन, निकल आयन बैटरी, लेड एसिड बैटरी, ड्राई सेल बैटरी। तो ये जो सेल है, जो वेट सेल बैटरी जो है, जो लेड एसिड बैटरी है, इसका जो सेल है, ये सेल कौन सा मेटल है? सेल है जो लेड शीशा रहता है, रेड लेड पेरोक्साइड पॉजिटिव जो प्लेट होता है, ये प्लेट रेड लेड पेरोक्साइड और लेड ऑक्साइड नेगेटिव प्लेट। तो ये पेरोक्साइड बोलते क्या, तो वो लेड के ऊपर में परत चढ़ा होता है, मिक्स था, मिक्स करते हैं। तो
तो रेड लेड पेरोक्साइड उसके ऊपर एक पॉजिटिव प्लेट के ऊपर परत चढ़ाता है, नेगेटिव प्लेट के ऊपर लेड ऑक्साइड का परत चढ़ाता है। तो ये प्लेट हो गया। तो अभी इसका चार्जिंग विधि है। तो चार्जिंग करने के लिए हम लोग क्या करता है, हमें चार्जिंग लगाता है और फिर हम देखते हैं चार्जिंग होता क्या नहीं है। हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करता है, हम मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ही होता है, ज़्यादा से ज़्यादा चार्जिंग लगने का बाद हम लोग क्या करता है, वो चार्जिंग होता क्या नहीं होता है, असिस्टेंट को बोलता है या तो खुद जाता है, जाके वो वेंटिलेशन है, वेंटिलेशन का लाभ जो थ्रेड वाला कवर है खुलता है और देखता है टॉर्च मार के जो क्या होता है इसका ये होता है क्या जो बुलबुल ऐसा बारीक बारीक यार बल्ब, जो बल्ब आता है क्या नहीं का हम लोग पानी का बुलबुल है वो आता है क्या नहीं आता वो सही बोलता हूँ। तो ऐसा दिखता है, लेकिन एम्पियर कभी भी हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल नहीं करते। तो उसमें चार्जिंग का कभी भी 5 से 6 एम्पियर से ज़्यादा, जितना कम एम्पियर में बैटरी चार्ज होएगा उतना ज़्यादा टाइम से आप यूज ले सकते। 1 एम्पियर, 2 एम्पियर, 3 एम्पियर ज़्यादा टाइम से चार्ज करने का। तो चार्जिंग का सिस्टम क्या है, एक होता है क्विक चार्जिंग जिसको बोलता है साधारण चार्ज, एक नॉर्मल चार्जिंग। जो साधारण चार्ज, एक बूस्टिंग चार्जिंग और एक ट्रिकल चार्जिंग। जो साधारण चार्जिंग क्या होता है वो 5-6 घंटा 7 घंटा में बैटरी फुल चार्ज हो जाता है। और बूस्टिंग चार्जिंग बोलते क्या होता है, ज़्यादा एम्पियर से हम लोग क्या करना चार्जिंग करते हैं, करके ज़्यादा एम्पियर दे दिया, ज़्यादा एम्पियर से हम लोग चार्जिंग करते बैटरी को, क्योंकि जल्दी हमारा बैटरी चार्ज होना मतलब कभी अर्जेंसी रहता है, इमरजेंसी। तो बूस्टिंग चार्ज। अब ट्रिकल चार्ज क्या होता है, कभी देखो घर का अंदर या तो जहाज में जो ऑपरेशन का लिए रहता है वो बैटरी में हमेशा चालू ही रहता है, जहाज चालू है तो चालू ही रहता है। तो बूस्टिंग में यह तो इसमें रहेगा तो ज़्यादा गर्म हो जाएगा, बैटरी गर्म होता है, या तो उसमें चार्ज डिस्चार्ज भी उसमें क्या होता है, ज़्यादा वो बैटरी के ऊपर जो परत चढ़ा, सेल के ऊपर जो परत चढ़ा है वो परत ऐसा भंगुर हो जाता है, टूटने का जैसा हो जाता है। तो वो टूट के वो नीचे गिरते रहेगा तो दोनों नेगेटिव और पॉजिटिव प्लेट अगर एक थोड़ा सा लग जाएगा, थोड़ा सा मतलब वो गिरते टच हो जाएगा तो ये शॉर्ट हो जाता है। कभी कभी ऐसा गर्म होने कभी बैटरी बात भी होता है, लेकिन क्वेश्चन आंसर में कभी भी बात बोलने का नहीं, क्योंकि बात होने का नहीं, सुनना तक हम लोग जाता नहीं, सुनना तक जाने का नहीं। क्योंकि आप एग्ज़ाम देने को गया तो एग्जामिनर कभी भी आपका फॉल्ट ढूंढते रहेगा, आपका फॉल्ट एग्जामिनर ढूंढते रहेगा। तो आप कभी भी नहीं बताने का जो बैटरी बच तब आप चार्जिंग करते रहेगा। तो ये क्या हो गया, ट्रिकल चार्जिंग जो आस्ते आस्ते 5-6 दिन तक चार्ज होता है। एक होता है बूस्टिंग चार्जिंग, एक होता है नॉर्मल चार्जिंग। नॉर्मल 4-5 एम्पियर चार्जिंग होता है बैटरी, वो नॉर्मल चार्जिंग उसको बोलते हैं। तो लेड एसिड जो बैटरी है उसमें क्या खराब हो सकता है, उसमें आप सावधानी क्या लेगा, क्या सावधानी लेगा लेड एसिड बैटरी जाके, क्या पानी के ऊपर उसको रख देगा, क्या नीचे पानी है वो गीला जगह है उधर रख देगा, क्या करेगा, कैसे सावधानी उसको लेगा। कभी भी बैटरी को साफ क्लीन लकड़ी का जो बॉक्स है वो बॉक्स क्लीन जगह में क्लीन जगह में रखने का, क्लीन जगह में रखने का। और उसका इंजन में रहेगा या कहाँ पे भी रहेगा
उसका जो कनेक्शन है हमेशा टाइट रहेगा, ये नज़र रखने का। उसको ऊपर जो कोरोजन है क्या नहीं है, देखो 3-4 दिन अगर वो यूज में नहीं है, ये नहीं है, उसके ऊपर कोरोजन आ जाता है। कोरोजन को तो क्या है, एक ब्लू सल्फेट का नीला वाइट सल्फेट का जैसा एक ग्रीन वाला एक परत आता है, परत चढ़ जाता है। जैसे जंग पकड़ता है वैसा उसको परत चढ़ जाता है। तो परत आता है, इसका मतलब वो आस्ते आस्ते क्या करता है, वो कनेक्शन लूज करके उसको कनेक्ट होने को नहीं देता है, नहीं कनेक्ट। कभी कभी कनेक्शन होता नहीं तो फिर भी उसको सब साफ करके खोल के, उसको टर्मिनल खोल के साफ क्लीन करके फिर बिठाएगा, लगाएगा, तो वो कनेक्शन होता है। तो इसके लिए वो कभी भी क्लीन रखने का, वेंटिलेशन का जो होल है वो क्लीन रखने का, लकड़ी का बॉक्स में रखने का, उसको टर्मिनल हमेशा साफ रखने का, टर्मिनल का जो करेक्शन है वो हमेशा टाइट रखने का। उसको आजू बाजू में कभी भी लूज वायर रखने का नहीं। काम करते टाइम अगर कनेक्शन में रहेगा तभी भी 2 कनेक्टर में टच होएगा, ऐसा कभी भी स्पैनर अपन रख देता है, उसके ऊपर में स्पैनर रख देता है। तो आप लोगों को भी होता है, मुझे भी हुआ था, मेरा एक्सपीरियंस से ही नहीं बोल रहा है। कभी भी काम करते करते टाइम में आप क्या करता है, स्पैनर, रिंग स्पैनर, या तो आप ओपन एंडेड स्पैनर, या तो दूसरा कौन सा भी स्पैनर क्या करता है, उसको एलांगी छोटा उसको ऊपर में रख देता है। आप एक जिम्मेदार पर्सन है, आप कभी भी ऐसा करिए मत। दोनों कनेक्टर में टच होते हैं तो आपको डायरेक्ट शॉर्ट हो सकता है, शॉर्ट सर्किट में चेक करें, शॉर्ट हो सकता है। तो इसके लिए कभी भी उसको ऊपर क्लीन रखने का, हमेशा उसको कुछ भी स्पैनर विनर कुछ वगैरह लोखंडी सामान नहीं रखने का, और कुछ भी लूज वायर वहाँ पे रखने का नहीं। तो लूज वायर रखेगा तो कभी भी ये इधर उधर कौन सा वायर में टच हो जाएगा, वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, आग भी लग सकता है, बड़े कुछ हो सकता है एक्सीडेंट। तो आप लोगों को मैं प्लीज़ वो काम करिए मत। दूसरा, हमेशा उसको चार्जिंग चेक करते रहना, हाइड्रोमीटर से चार्जिंग फुल, हाफ और 0। जो 1250 से लेकर 1280 फुल चार्ज है, जो 1130 से लेके 1150 है चार्जिंग है, चार्जिंग। और एकदम डिस्चार्ज है 1100 से लेके 1100 से लेके 1180 वो डिस्चार्ज। तो चार्जिंग हमेशा चेक करते रहना, हाइड्रोमीटर से चार्जिंग चेक करते हैं। तो फुल चार्ज, हाफ चार्ज और डिस्चार्ज। अगर हाफ चार्ज है तो 1200, तो 1200 से लेकर 1230, 1200 से लेकर 1230 रहेगा, तभी हाफ चार्ज है। उसमें ग्रीन मार्क, रेड मार्क और येलो मार्क, ऐसे मार्क भी रहता है, येलो, ग्रीन, येलो और रेड मार्क। ऐसा कोई हाइड्रोमीटर में उसको मार्किंग रहता है, मार्किंग से उसको चेक करते रहना। तो ये चार्जिंग है। और दूसरा, जो चार्जिंग होते टाइम में ये जो बल्ब बाहर आता है, जो बल्ब बाहर आता है, जो बल्ब बाहर आता है, चार्जिंग का समय इसको क्या करता है, जब चार्जिंग होता है, चार्जिंग होने का टाइम जो पॉजिटिव प्लेट है, उसको ऊपर लेड पैरोक्साइड और जो स्पंजी लेड होता है, वो नेगेटिव प्लेट के ऊपर स्पंजी लेड और पॉजिटिव के ऊपर लेड पैरोक्साइड
लेड ऑक्साइड, लेड पैरोक्साइड और स्पंजी लेड। ये स्पंजी लेड जो है वो लेड स्पंज बोलते हैं, लेड स्पंज और लेड पैरोक्साइड। और जब वो डिस्चार्ज हो जाता है आस्ते आस्ते, जब वो डिस्चार्ज हो जाता है तभी क्या करता है, एक्चुअली वो प्लेट के ऊपर में वो जो सोल्यूशन है उसको जो हाइड्रोजन को साइड करता है और वो आस्ते आस्ते सोल्यूशन को वो जाके बैठता है प्लेट के ऊपर, तो वो चार्जिंग होता है। लेड स्पंज और लेड पैरोक्साइड। तो इसका बाद जब डिस्चार्ज हो जाता है तो लेड सल्फेट बढ़ जाता है, लेड सल्फेट बढ़ जाता है, तो तभी वो डिस्चार्ज हो, मतलब बैटरी डिस्चार्ज होता है। तो आस्ते आस्ते फिर हाइड्रोजन का वो बढ़ते रहेगा, तभी डिस्चार्ज होता है। तो कभी भी बैटरी को डिस्चार्ज करने पर 25 एम्पियर से ज़्यादा कभी लेने का नहीं, हेवी एम्पियर से डिस्चार्ज नहीं करने का। तो बैटरी जो है वो एक प्लेट तो ज़्यादा रहता है, और दूसरा बात है जितना बड़ा बैटरी है ज़्यादा जगह लेता है, प्लेट बड़ा है, तो उसमें उसका एम्पियर आवर ज़्यादा होता है। एम्पियर बैटरी का जो आप लोग जो बैटरी को कितना एम्पियर आवर का बैटरी है, हम लोग जो वो एम्पियर आवर में गिनती होता है बैटरी का, 180 एम्पियर आवर, 20 एम्पियर आवर, 50 एम्पियर आवर, 100 एम्पियर आवर, ऐसा एम्पियर आवर का ऊपर में उसको बैटरी का दक्षता गिनती है। तो दोस्त आगे का भी मैं इसको बताते रहूँगा फाइनल का बैटरी के बारे में। तो प्लीज़ आज इतना तक जय दीजिए, तो आप देखते रहना और सब्सक्राइब करना, लाइक करना। अगर कुछ भी प्रॉब्लम यहाँ पे है तो आप लोग मुझे फ़ोन कर सकते हैं 981963142 में। तो फ़ोन करने के बाद कुछ भी है, क्वेश्चन का प्रॉब्लम है, कुछ भी प्रॉब्लम है, कहाँ से भी प्रॉब्लम है, कौन सा भी क्वेश्चन में आप अड़चन नहीं जाता है तो हमको फ़ोन करना प्लीज़। और अगर लाइक करेगा तो हमको भी उत्साह बढ़ेगा, आपको सब्सक्राइब करेगा, शेयर करेगा तो मुझे उत्साह बढ़ेगा, तो आप लोग को मैं आगे का और अच्छा वीडियो डाल सकता हूँ। तो आज का लिए इतना ही है, थैंक यू।